फोन की बैटरी हमेशा जरूरी वक्त पे ही क्यों साथ छोड़ जाती है? क्या आपके साथ भी होता है ऐसा? तो टेंशन छोड़ें और ले आए फास्टर PD30 के पावर बैंक जो ऑफर दे रहा है 30,000 mAh 22.5 वोल्ट LED डिस्प्ले, कॉम्पैक्ट डिजाइन और तो और 1 साल की वारंटी भी। यही नहीं, इसमें है स्वेट रेसिस्टेंट USB पोर्ट फीचर और 30 के mAh कैपेसिटी, जिससे आपकी एक दिन की चार्जिंग चलेगी पूरा 1 हफ्ता। और जो बात है, मुझसे अक्सर चीजें इधर उधर गिर जाती हैं, लेकिन ये मल्टी प्रोटेक्शन सेफ्टी सिस्टम ना सिर्फ आपके पावर बैंक को डैमेज से बचाता है, बल्कि किसी भी शॉर्ट सर्किट से आपके पावर बैंक को रखता है महफूज। जब क्वालिटी हो ऐसी और वो भी इतने रीजनेबल रेट में और फ्री रिटर्न पॉलिसी के साथ, तो फिर और क्या चाहिए जिंदगी से? अभी ऑर्डर करो।